ओके भाई लोग, ब्लड स्ट्राइक खेलेंगे आज। ब्लड स्ट्राइक, आज एक मैच खेलेंगे ब्लड स्ट्राइक का। तो आज मेरा फर्स्ट वीडियो ऑन अपने आप चालू होता। और ये गेम मोबाइल के लिए अवेलेबल है कि थोड़ा हाई एंड मोबाइल चाहिए होगा तुमको तभी खेल पाओ। तो थोड़ा सा खेला हमारा लेवल 10 का। देखो मतलब ये पीसी वर्जन फ्री फायर है, इतना समझ लो। पीसी वर्जन Protection barrier up and running. ये देखो इसका ये एक है, और ये देखो ये नॉर्मल स्लाइड, नॉर्मल स्लाइड, और ये ईथन का स्लाइड। ये देखो Defensive turret activated. देखिए गन से ऐसे पड़ी हुई तो रहती है यार, अलग है। Enemy spotted. Yeah. Enemy spotted. Using a bandage. लेके आया था थोड़ी बहुत M4A1 तो मेरी फेवरेट गन है। ये भाई जी M4A1 लेके भी नहीं मार पाता तो बताओ अब तुम क्या बोलोगे। मैंने पहले भी इसकी एक वीडियो रिकॉर्ड की है लेकिन पूरी ब्लैक स्क्रीन आ मेरा जो हक दिया था, बेसिकली हक दिया था, कुछ भी नहीं हक दिया था। ये कौन सा लूँ मैं, और ये बेसिकली शॉटगन है। Using a bandage. Taking hit. Enemy spotted. Enemy spotted. Loadout airdrop incoming. Enemy spotted. इन लोग को पता नहीं कहाँ है। Enemy spotted. लोग तुमको बहुत किल मैं मतलब मिल जाता है। Enemy spotted. Enemy spotted. मिल जाता है तो फिर मैं ऐसे ही मारता हूँ। Enemy hit. Taking hit. The safe zone is भाई अब दे देते। Enemy spotted. रोज पूरा एक मैगजीन खा गई मेरा। मिलेगी मिलेगी भाई ना
Enemy spotted. Rose. Damage. Bandage लगा के Taking fire. Oh, where are you, weapon? Please, I have to kill you. Okay, there you are. Enemy spotted. Oh, last. Enemy spotted. Mega kill! Defensive turret activated. पता है ये सबको पता नहीं होता किसको मारना है किसको नहीं मारना है इन लोग को पता होता नहीं है तो One down. वो लोग मार देते हैं उन लोग को जान नहीं करना उन लोग को जान मत दो तो बोलते Enemy spotted. I'm down. सही भी है Enemy spotted. ज़्यादा एनिमी के बीच में रहोगे तो यही होगा देखो ना दो टीम में टीम में रहते खत्म हो गया दूसरा लगता है हील करते करते लोग मार गया हो भाई मैं ही अकेला बाकी हूँ बहुत बढ़िया मेरे पे स्पेक्टेट कर रहा मैं किधर घूम रहा हूँ वही लोग वो देख रहे होंगे मैं बोल रहा हूँ कि भाई क्या कर रहा है ये बंदा लेकिन मैं भी क्या करूँगा कोई एनिमी मिलेगा तब ना प्लीज रिवाइव बहुत पड़े हम लोग रिवाइव करते रहे वो लोग करते रहे है ना मैं चलता सेफ जोन पे सेफ जोन में जाना पड़ेगा तीनों मुश्किल हो चुके हैं रिवाइव अब वो लोग बार बार मैं एनिमी डिटेक्टेड करते करते मेरा दिमाग खराब कर दूंगी यार कितना मारते रहूँ यार मैं भी तो वही Head to the target. Enemy spotted the target. देखो अभी चालू हो गया सब देखो अभी चालू हो गया सब देखो मैं बोल ही रहा था कि अभी चालू हो जाएगा हो गया चालू क्या हो सकता Taking fire. Enemy spotted. बाहर ही निकल Enemy hit. मेरे को उधर 5 एनिमी पांचों को वाइप हो चार टीम वाइप हो गया तो बैड Weapon here. Weapon here. जाओ हाँ जाओ Protection barrier up and running. sorry for disturbance Weapon here. तू काहे से करता है गुना में छीन-छान करता है हम तो फोन रहा है तू फोन छीन रहा है मन लगा कि नाम से लिखित हो गया